हम वर्णन कर रहे हैं इस दिव्य औषधियों से परिपूर्ण पौधा तुलसी के संदर्भ में। यह एक ऐसा दिव्य पौधा है, यदि घर में है तो हम कह सकते हैं कि उस घर में बीमारियां नहीं आ सकती हैं। पर आवश्यकता है इसके विभिन्न प्रयोगों को समझने की। यह तुलसी दिव्य औषधि जिसके घर में चारों ओर तुलसी हो और तुलसी के बीच में जो रहता हो, उसके पड़ोस में रोग कहाँ से आ सकता है। तो आइए इस तुलसी के पवित्रता के साथ इसके गुणों को समझ करके हम संकल्प लें कि देश में, घर और आंगन में आप सब जगह तुलसी के पौधों को लगाएंगे। आइए तुलसी को पहचानें, तुलसी के गुणों को पहचानें। आपको बहुत ज़्यादा श्वास की परेशानी है, अस्थमा की परेशानी है, अस्थमा में भी बहुत लाभकारी है। गुलबनफसा, मुलेठी और तुलसी, 3 चीज़ें। गुलबनफसा आपको पंसारी का मिल जाएगा, मुलेठी भी और तुलसी भी। तीनों को मिलाइए और आप काढ़ा बना करके सुबह शाम आप लीजिए और आप देखेंगे आपके श्वास में इससे बहुत जल्दी लाभ हो जाएगा।